तकरीब से खिताब करते हुए दिफा के वज़ीर जनाब आफ्ताब शाबान मीरानी ने कहा कि हुकूमत दिफाई आलात की मुल्क ही में तैयारी पर भरपूर तवज्जो दे रही है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि पाक बहरिया मुख्तलिफ शोबों में खुद किफ़ालत की जद्दोजहद जारी रखेगी। इससे पहले PN डॉकयार्ड के मैनेजिंग डायरेक्टर ने आबदोज़ों को रीबिल्ड करने के काम की तफसीलात बताईं। वज़ीर दिफा ने आबदोज़ का दौरा किया और उसकी कामयाबी के साथ तामीर नौ मुकम्मल होने पर दुआ की। 1964 में अमरीकी साख्त की आबदोज़ की बहरी बेड़े में शमूलियत के बाद पाकिस्तान दुनिया के उन मुल्कों की सफ़ में शामिल हुआ जो ज़ेर आब दिफा की सलाहियत रखते हैं। हमारे बहरी बेड़े में फ्रांसीसी साख्त की आगस्ता और डेफनी क्लास की आबदोज़ें शामिल हैं। पाक बहरिया में आबदोज़ के इस्तेमाल के साथ ही उसकी मरम्मत और देखभाल के काम का आगाज़ भी हुआ। अब बहरिया अपनी आबदोज़ों की हर किस्म की मरम्मत और रीबिल्ड के मामले में मुकम्मल तौर पर कफ़ील है। ये मकाम दुनिया के चंद मुल्कों को हासिल है। पाक बहरिया अपनी एक आबदोज़ की रीबिल्ड पर वतन अजीज़ के 60 लाख अमरीकी डॉलर की बचत करती है और ये काम एक साल में मुकम्मल हो जाता है। सबमरीन रीबिल्ड कॉम्प्लेक्स के क़याम के बाद पाक बहरिया इस सलाहियत को मज़ीद वसअत दे सकेगी। इसके अलावा फ्रांस से एक मुआहदे के नतीजे में पाकिस्तान का शुमार आबदोज़ तैयार करने वाले मुल्कों की सफ़ में होने लगेगा। शब्बीर इब्न आदिल, PTV न्यूज़, कराची।